सो हाय एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। तो ये कल 2 तारीख को एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है HPNLU की तरफ से, जो क्लर्क का जो टाइपिंग टेस्ट होने वाला है 4 तारीख को शिमला में उसके रिगार्डिंग है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि इन्होंने कुछ एप्लीकेशन से रिगार्डिंग जो क्वेरीज थी, टाइपोग्राफिकल एरर्स थे, उसको करेक्ट कर दिया और एक ही नोट दे दिया गया कि इसमें अब जो स्टूडेंट अपने USB कीबोर्ड लेके आ सकते हैं। तो ये छोटा सा एक नोटिस था, बाकी तो सेम वही है। तो जिनका एप्लीकेशन नंबर मिसमैच हो रहा था वो अब इन्होंने ठीक कर दिया है। बाकी जिनका कल एग्ज़ाम है उनके लिए ऑल द बेस्ट। सभी टाइम से पहुंच जाएं, क्योंकि कई बार जाम लगा रहता है और बारिश का भी मौसम है, तो पहुंचने में देरी ना हो। और एक दो मैं आपको और टाइपिंग टिप दे देता हूं। वैसे तो आपको शायद पता ही होगा, आपने पहले भी कोई एग्ज़ाम दिए होंगे, कि जैसे कोई ये पैराग्राफ है आपको आया है टाइपिंग के लिए, तो कहीं आपसे मिस ना हो जाए कि मैं कौन से पैराग्राफ में था, तो आप जो है लाइनिंग कर सकते हैं 3 या 4 सेंटेंसेस के बाद। ऐसे करके आपको फिर वो इजी रहेगा आपको ढूंढना। जैसे कि यहाँ तक आ गया, फिर आप एक लाइन दे दीजिए, फिर अगला आ जाएगा यहाँ पे, उसके बाद एक और लाइन दे दीजिए। इस करके आप उसे इजीली फिर फिगर आउट कर पाएंगे कि आप कौन से वाले पैरे में टाइपिंग कर रहे थे। बाकी आपको टाइपिंग का एक्सपीरियंस तो होगा ही, तो मुझे तो बस ये इतना ही बताना था। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड हैव अ नाइस डे। प्लीज़ डू सब्सक्राइब माय चैनल।